यहाँ पे देखिए, इधर देखिए और इधर देखिए, सामने ट्रेन आ रही है। क्या भाई? हाँ भाई, किसी का कोई डर नहीं है। ट्रेन मार रही है घंटी पे घंटी, लेकिन किसी को कोई फर्क नहीं है। सामने है लेकिन कोई फर्क किसी को नहीं पड़ रहा है। ये है बिहार। बिहार यहाँ पे बवाल होता है। ट्रेन